Hello everyone, I am Dr. Tanvi, your homeopathic physician and welcome to my channel Homeopeats. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों में होने वाले बीमारियों के बारे में और होम्योपैथी से रिलेटेड जो पेरेंट्स के दिमाग में शंका है उसे दूर करने का ट्राई करेंगे। तो फ्रीक्वेंटली क्लिनिक में जो पेरेंट्स आते हैं उनकी शंका ये होती है कि अक्यूट स्टेज जो होते हैं, अक्यूट सर्दी खांसी बुखार, उसमें होम्योपैथिक मेडिसिन नहीं ले सकते। तो पेरेंट्स कहते हैं अभी मेरे बच्चे को सर्दी खांसी है तो मैं कोई और दवाई दे देता हूँ और बाद में रिकरेंस रोकने के लिए हम होम्योपैथिक मेडिसिन स्टार्ट करेंगे। तो मैं सभी पेरेंट्स को ये मैसेज देना चाहती हूँ कि अक्यूट स्टेट में भी, अक्यूट सर्दी खांसी बुखार में भी होम्योपैथिक मेडिसिन इक्वली इफेक्टिव है और मैंने कई पेशेंट्स में सर्दी खांसी बुखार को ठीक किया है। सेकेंड चीज, ऑब्वियसली रिकरेंस रोकने के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन अच्छा काम करती है क्योंकि ये बच्चों की रोग प्रतिकार शक्ति को बढ़ाती है, यानी इम्यूनिटी को बढ़ाती है, जिस वजह से बच्चे बार बार बीमार नहीं पड़ते। और एक शंका दिमाग में होती है पेरेंट्स की कि हम होम्योपैथिक मेडिसिन कब स्टार्ट कर सकते हैं। तो आप जन्म के तुरंत बाद होम्योपैथिक मेडिसिन स्टार्ट कर सकते हैं और उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। मेजॉरिटी जो केसेस आते हैं क्लिनिक में मैंने देखे हैं, मेजॉरिटी सर्दी खांसी वायरल या फिर एलर्जिक होते हैं। एलर्जिक यानी आजकल वेदर चेंज हो रहा है, पोल्यूशन बढ़ रहा है, तो बहुत सारे बच्चों को वेदर चेंज से, डस्ट से या कोई खाने की चीज से एलर्जी होती है, जिस वजह से सर्दी खांसी होती है। तो होम्योपैथी में एलर्जिक कंडीशन का बहुत अच्छा इलाज है। होम्योपैथिक वर्क्स वंडर्स इन एलर्जिक केसेस। अस्थमा ये भी एक प्रकार की एलर्जी है जिसमें होम्योपैथी बहुत अच्छा काम करती है। तो मैं पेरेंट्स से ये कहना चाहती हूँ कि अगर आप आपके बच्चे को एंटीबायोटिक दे रहे हैं तो आपके पीडियाट्रिशियन को कंसल्ट करके ही दीजिए या फिर डॉक्टर को कंसल्ट कीजिए, क्योंकि बहुत सारे केसेस में एंटीबायोटिक की जरूरत नहीं होती है। और अगर आप एंटीबायोटिक दे रहे हैं तो इनकम्प्लीट कोर्स मत कीजिए, जिस वजह से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस आजकल बढ़ रहा है। होम्योपैथी मेडिसिन देके आप एंटीबायोटिक का यूजेज भी कम कर सकते हैं। और मैंने देखा है पेरेंट्स कंप्लेन करते हैं कि बच्चा दवाई नहीं लेता क्योंकि बहुत कड़वी होती है, तो हमें पकड़ के दवाई खिलानी पड़ती है। तो होम्योपैथिक पिल्स स्वीट पिल्स कहते हैं, जो बच्चों में लेने के लिए बहुत इजी होती है, बच्चे बड़े चाव से दवाई खाते हैं। और मैंने देखा है कि सब पेरेंट्स मोस्टली घर पे नेबुलाइजेशन मशीन रखते हैं क्योंकि बच्चों को बहुत फ्रीक्वेंटली नेबुलाइज करना पड़ता है। जो नाक में हम मास्क लगाते हैं और बच्चे बहुत रोते हैं नेबुलाइजेशन लेने के लिए और बहुत दिक्कत होती है। जो एलर्जिक और अस्थमा में केसेस में नेबुलाइजेशन मशीन बहुत ज़्यादा लगती है। तो होम्योपैथी से आप नेबुलाइजेशन मशीन के यूज़ को कम कर सकते हैं और बंद भी कर सकते हैं। मैंने कई बच्चों में नेबुलाइजेशन बंद कराया है। तो आपके दिमाग में कोई भी शंका हो होम्योपैथी से रिलेटेड या बच्चों की बीमारी से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इस वीडियो में मैंने सर्दी खांसी और बुखार के बारे में बात किया है क्योंकि ये बहुत फ्रीक्वेंटली बच्चों में देखा गया है और पेरेंट्स इससे बहुत परेशान रहते हैं। बाकी अक्यूट कंडीशंस में भी होम्योपैथी बहुत अच्छे से काम करता है। तो अगले बार अगर आपके बच्चे को सर्दी खांसी या बुखार हो तो आप होम्योपैथिक मेडिसिन ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आप मुझे कंसल्ट करना चाहते हैं तो उसकी डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल होम्योपैथीज को। आपके हेल्थ के बारे में सतर्क रहिए, हेल्दी रहिए। सी यू सून इन माय नेक्स्ट वीडियो। बाय।